दोस्तों, इंडिया रेल नेटवर्क दुनिया के सबसे बड़े रेल नेटवर्कों में से एक है। भारत में चलने वाली ट्रेनों की एवरेज स्पीड 36 किलोमीटर से लेकर 112 किलोमीटर प्रति घंटा होती है। पर क्या आपको पता है कि भारत की सबसे तेज चलने वाली ट्रेन का क्या नाम है? दोस्तों, यह है गतिमान एक्सप्रेस, जो भारत की सबसे तेज स्पीड में चलने वाली ट्रेन है। इसकी अधिकतम स्पीड 160 किलोमीटर प्रति घंटा है। यह ट्रेन दिल्ली से झांसी के बीच चलती है। और खास बात तो यह है कि इसमें LHB कोच लगे हुए हैं। LHB कोच का फायदा यह है कि किसी भी दुर्घटना की स्थिति में जान माल का खतरा ना के बराबर ही होता है।